इसको भी सेम प्रोसीजर में 2 मिनट्स पकाएं बस। और इसको भी किसी प्लेट्स में निकाल लें। ठंडा होने के बाद ये जम जाएगी और फिर हम इसको काट लेंगे। अब एक बाउल में हमने 1.5 लीटर दूध लिया है। इसमें मैंने 1 कप चीनी ऐड की है और 1/3 कप साबुदाना ऐड किया है और इसको पकने के लिए रख दिया है। दूसरी तरफ एक बाउल में आधा कप दूध लिया। 1.5 लीटर में से ही मैंने आधा कप दूध बचा लिया था। इसमें मैंने 4 टेबलस्पून वनीला कस्टर्ड ऐड किया है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसकी गुठलियाँ ना रहें, अच्छी तरह मिक्स कर लें। इतनी देर तक साबुदाना पक रहा है। हम इसको बार बार चम्मच चलाते जाएंगे। ये देखें, हम देख रहे हैं कि साबुदाना इसमें अच्छी तरह पक गया है। जब साबुदाना पक जाए तो इसमें थोड़ा थोड़ा कस्टर्ड डालना शुरू करें। एकदम से नहीं डालें वरना ये फ़ौरन गाढ़ा हो जाएगा। अब इसको 4 से 5 मिनट तक पकाएंगे। मुसलसल इसमें चम्मच चलाते रहें। ये देखिए, मैंने इसको तकरीबन 5 मिनट पकाया है। मुनासिब गाढ़ा भी हो गया है। मैंने इसमें इसका मीठा भी चेक कर लिया है, कितनी कम या ज़्यादा चीनी, लेकिन माशाल्लाह ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसको भी हम रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लेंगे और कुछ फ्रूट्स कटिंग करेंगे। मैंने सेब लिए हैं और उनको छोटे छोटे पीसेस में काट दिया है। इसमें ज़्यादा बड़े पीसेस नहीं डालेंगे, बहुत छोटे पीसेस या इससे भी छोटे। और कुछ केले, वो भी क्यूब शेप में काट लिया मैंने, बहुत बड़े बड़े पीसेस नहीं कटिंग किए। से 1 चम्मच में सिर्फ 1-2 ही पीस आएंगे।
फ्रूट के या जेली के। तो हम चाहते हैं कि हम एक बार अच्छा सा माउथफुल फ्लेवर लें। ग्रीन जेली को भी मैं ऐसे ही कट कर लूँगी। इसके हम मुख्तलिफ शेप्स में भी कटिंग कर सकते हैं। बहुत मज़े का ट्राइफल बनता है ये। मैंने इसको ख़ास तौर पर जश्न ईद मिलाद नबी के लिए चुना है कि घर में भी माशाल्लाह मेहमान आते हैं, तो उस तवाज़ा की जाए मेहमानों की इस ठंडे मीठे ट्राइफल के साथ और अपनी खुशियों को दोबाला किया जाए। इंशाल्लाह आप सबको भी ये बहुत पसंद आएगा। आप भी ज़रूर बनाइएगा। अब हम इसको डिश आउट कर रहे हैं। सर्विंग बाउल्स में डालेंगे और जेली की इसमें एक लेयर देंगे और कुछ जेली ऊपर गार्निश करेंगे। मैंने ग्रीन और येलो जेली की सेंटर में एक लेयर दे दी है। अब इसके ऊपर मज़ीद ट्राइफल डालेंगे। मेरे तकरीबन 2 बाउल तैयार हो गए हैं इस ट्राइफल के। इनके ऊपर भी मैंने जेली से गार्निश कर दिया है, साथ में कुछ खजूरें और चॉकलेट चिप्स के साथ गार्निश किया है। खजूर आप इसके अंदर भी डाल सकते हैं, मैंने बस गार्निश के लिए डाली हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारा कलरफुल लग रहा है। इसको फ्रिज में रखकर 3-4 घंटे ठंडा करें और इंजॉय करें। आप सबको जश्न ईद मिलाद नबी बहुत ज़्यादा मुबारक हो। अल्लाह हाफिज़।